આ ટોળકી પાસેથી મળેલા સો બેંકોના ખાતા પૈકી પાંત્રીસ ખાતામાં સાયબર ક્રાઇમની દેશવ્યાપી ફરિયાદ પણ નોંધાયેલી છે બંને સૂત્રધારોએ ક્યુબા દેશમાં બેઠેલા સૂત્રધાર બે કમિશન પેટે વોલેટ ટુ વોલેટ યુએસડીટી આપતા હતા પછી કિરાટ અને દિવેશ અહીં યુએસડીટી વોલેટમાં અન્ય કોઈને વેચી રોકડા કરી લેતા હતા બંને સૂત્રધારોએ છેલ્લા છ મહિનામાં ઓનલાઈન ચીટિંગમાં દસ લાખ યુએસડીટી કમાયા છે

उसको जब पूछा गया दीप में तब उसने बताया कि ये डॉक्यूमेंट सारे उसके वो काम करता है वो दीप के मीत करके एक व्यक्ति मीत पोखर उसके पास से उसको मिले हैं तो फिर पुलिस ने मीत को मीत के पास पुलिस गई थी उसके वहां थोड़ी तलाश की बाद में मीत ने बताया कि उसके साथ उसका एक दोस्त हीरा जादवानी वो भी जुड़ा हुआ तो इस तरह दो व्यक्ति पुलिस के पास रहे जिसमें एक का नाम मीत खोखर और एक का नाम किरात जादवान है इन दोनों के पास से उनके ऑफिस में हमने गए थे उनके दोनों के पास से हमको साढ़े तीन लाख का कैश अमाउंट पांच लैपटॉप सात मोबाइल और पैंतीस जितनी अलग अलग बैंक्स की करंट अकाउंट की जो पासबुक्स होती हैं, वो मिली थी जिसमें अलग अलग व्यक्तियों के और फॉर्म के नाम थे बाद में वहाँ से हमको कुछ ए कार्ड और क्रेडिट कार्ड्स मिले थे उसके अलावा एक श्रेडर मशीन भी मिला फिर उनको इस बारे में पूछा गया तो शुरुआत में उन्होंने कुछ पुलिस को मिसगाइड किया लेकिन बाद में डीपली उनको इन्वेस्टिगेट करने पर पता चला कि वो लोग करंट अकाउंट खुलवा कर उसको ऊपर किसी को सेल करते थे वो जिसको सेल करते थे उसका नाम नितिन करके एक व्यक्ति है नितिन प्रसाद करके विनीत प्रसाद नीत प्रसाद करके एक व्यक्ति उसके वो लोग सेल करते प्राइमरी इंफॉर्मेशन के आधार पर पुलिस ने उनको मिलिया। बाद में उनके खिलाफ केस दाखिल किया गया जिसमें उन्होंने डॉक्यूमेंट बनाए थे अलग अलग फॉर्म के और फ्रॉड डॉक्यूमेंट के आधार पर उन्होंने जीएसटी नंबर भी उसके लिए थे और उसके आधार पर उन्होंने करंट अकाउंट खोले रहे थे ये करंट अकाउंट वो लोग विनित प्रसाद को सेल करते थे टेलीग्राम चैनल के थ्रू उनका कॉन्टेक्ट हुआ था विनित प्रसाद ये अकाउंट किसी और व्यक्ति को दे देता था बाद में ये किरात और मीर दोनों अन्य एक व्यक्ति जो जो विनीत प्रसाद जिसको सीधा देता था अकाउंट उनके पास उनके कॉन्टेक्ट में आए थे ये सारा ट्रांजैक्शन पुलिस ने आ, ट्रेस किया था इस पूरे ट्रांजैक्शन में टोटल अभी तक की इंफॉर्मेशन है उसमें सौ जितने अकाउंट्स खोले गए हैं ये सौ अकाउंट्स में से जितना पैसा सर्कुलेट हुआ है हुआ है वो पूरा पैसा अभी तक की हमारा जो काउंटिंग है उसमें दो सौ करोड़ से ऊपर की अमाउंट ट्रांजेक्ट हुई है और इसके कमीशन के तौर पर इन दोनों व्यक्तियों को दो परसेंट कमीशन मिलता था तो उसमें करीबन चार से पाँच करोड़ का कमीशन इनको यूएसडीटी के तौर पर मिला हुआ अभी तक की इन्फॉर्मेशन है हम सारे ट्रांजेक्शन एक के बाद एक ट्रेस कर रहे हैं उसको फॉलो कर रहे हैं क्योंकि एक बहुत बड़ी वेब हो जैसे मकड़ी का जाला हो उस तरह का एक दूसरे में अकाउंट जुड़े हुए हैं और उसके लिए हमें काफी डीपली इसको इन्वेस्टिगेशन करना पड़ रहा है ये जो दो व्यक्ति हैं ये लोग एक रिच पे नाम का एक व्यक्ति है जो अकाउंट होल्डर है तो उसका अभी तक का इंफॉर्मेशन एक विभाग का है लेकिन वो हम वेरीफाई कर रहे हैं कि उसने ओरिजिनल नंबर यूज किए हैं या कोई और है उस पे को ये लोग अकाउंट सेल्फ फर्दर कर रहे थे तो उसमें साइबर फ्रॉड के पैसे आए हुए हों इसलिए अभी प्राइमरी जानकारी है क्योंकि ये जो पूरी घटना है उसमें कई जगह साइबर के केसेस भी हुए हैं तो और उसके कारण कुछ अकाउंट्स फ्रीज भी किए गए थे पुलिस ने अभी तक सारे अकाउंट्स को जांच जांच नहीं पाई है हम सभी को अभी जांच रहे हैं सभी को हमने फ्रीज करवा दिए हैं। अभी तक हमको जो मुद्दा माल मिला है तो उसमें हमने एक करोड़ चालीस लाख रुपए का जो आरोपी है उसके अकाउंट में पैसे वो फ्रीज करवाए हैं। फर्दर और कुछ हमें इन, इन, इन्फॉर्मेशन है कि उनके पास कैश भी है उसकी तो जांच पड़ताल अभी समाचारों ने सतत अपडेट मिला हमारी नेशन प्लस न्यूज यूट्यूब चैनल करो બેલ આઇકન દબાવો અને જોડાયેલા રહો ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામ અને ટ્વિટર પર